सो है गाइस, आप सबको जय श्री राम, राधे राधे। सो गाइस अभी चलते हैं बाहर तरफ और दिखाते हैं आप लोगों को बाहर का व्यू। आज तो सूरज पूरा धीरे धीरे उठेगा, आज लाख पूजा। ठीक है, धीरे धीरे कैसे उठ रहा है, अभी तो उठा ही नहीं है, अल्लाह हल्का हल्का है। और पहले तो दिखा रहे थे पूरा धूप उठ जाता था, पहले 6 बजे। आज तो पूजा है ना गाइस, इसलिए सूरज धीरे धीरे करके उठेगा। तो है गाइस, अभी दुकान आ चुके हैं, दुकान आए तो अभी वो गाड़ी बेसिक का सिलेंडर में अभी वो बेरिंग लगाए, तो बेरिंग का नंबर किससे 0 है। चलिए बात करो, कभी दिखा रहे हैं आपको। देखिए पूरा काला काला है, ये देखिए काम किए ना। नहीं, देखिए पूरा काला काला हो गया है गाइस। अभी काम करके बैठा है, ठीक है। तो बच्चे काम का इंतजार। कौन सा गाड़ी है ये, तो है गाइस अभी खाना खाने आए हैं, देखिए खाना खा रहे हैं और हम भी बैठा है अभी खाना खाने। तो चलिए भैया का भी पैक कर लिए हैं और जाके आपको इंजन दिखाते हैं, होंडा साइन का इंजन खोले हैं, तो आपको चल के दिखाते हैं। तो चलिए। तो है गाइस अभी दुकान आ चुके हैं, भैया का भी खाना लेके आए, हमारा इमरजेंसी भी लेके आए, तो चलिए दिखाते हैं आपको। देखिए हमारा इमरजेंसी। और एक स्कूटी में पॉलिश करना है, तो आप लोगों को दिखाते हैं स्कूटी स्कूटी। अच्छा, देखिए तो पॉलिश करने का बाद अभी गाड़ी धुलाया है, तो पॉलिश करते हैं और पॉलिश करने के बाद आप लोग से मिलते हैं। तो है गाइस अभी पॉलिश मार दे, देखिए कैसे चमक रहा है अभी। देखिए हर बॉडी चिकन चमक रहा है कि। तो अभी भैया लेके गया है इसका इंजन, देखिए पूरा इंजन पूरा निकल गया है इससे, खाली हो गया। तो और स्कूटी का इंजन दिखाते कहाँ रहते। स्कूटी का इंजन रहता है बीच में, जी, इतना लंबा है, बीच में रहता है। बाइक का रहता है बीच में, स्कूटी का रहता है पीछे में। स्कूटी का पीछे में रहता है इंजन और बाइक का रहता है बीच में। तो ये लेके गया है कनेक्टिंग पिस्टन हॉल सब लेट में, अभी आएगा बनाकर और सेट। तो है गाइस अभी बैठा ले आप लोग। तो देखिए गाइस अभी शाम होने जा रहा है और अभी बैठा ले, और भैया लोग कब आएगा पता नहीं। तो अभी का तो है गाइस अभी धीरे धीरे करके रात हो रहा है, तो भैया लोग अभी तक आया नहीं। तो भाई देखिए कितना भैंस पार हो रहा है, काम हुआ भैंस पार हो चुकी है। कब आता है भैया देखते हैं। अभी हो चुका है रात, अभी बज रहा है शाम को 6:30 और अभी तक भैया आया नहीं, अभी सामाने ले रहा है। सो है गाइस अभी घर पहुंचेगा, अभी बारिश हो रहा था इसलिए अभी भीगते भीगते अभी घर आए। सो अभी घर आके अभी अभी वीडियो बना रहे, तो अभी पूरा अभी देह हाथ भीग गया था, तो अभी पहुंचे, अभी पैर हाथ धोए। सो आज के लिए गाइस इतना ही, तो अब मिलते हैं कल। तो जय हिंद, जय भारत, टाटा।